हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं पेटीएम मॉल का एक प्रोडक्ट जो कि काफ़ी सस्ता में आया है। 49 का डिजाइनर वॉलेट है और जो हम उसका अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं तो देखिए इसका पैकिंग बहुत बढ़िया आया है। पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। इसमें देखिए अमेजन पे एक आती है ब्रांड का ऊपर लगा हुआ। पैकिंग बहुत मजबूत है, मगर इसे ओपन करते हैं, देखते हैं इसके अंदर कैसा प्रोडक्ट आता है। इसे पैकेट बहुत मजबूत किया हुआ है, टेप से पूरा मारा हुआ। इसे में खुलने में थोड़ा दिक्कत हो रहा। इसे आप भी परचेस कर सकते हैं। एक सस्ता वॉलेट है, इसमें कार्ड आप रख सकते हैं। पर प्रोडक्ट को परचेस करना तो डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं लिंक दे दूंगा पेटीएम से, जिसे आप आसानी से परचेस कर सकते हैं। ओपन हो गया, देखिए ऊपर डिब्बा का बाहरी डिजाइनिंग है। इसके एक बात कमाल की है, इसका पैकिंग ही बहुत बढ़िया आया है। तो देखते हैं प्रोडक्ट का क्या डिजाइन है। ये प्रोडक्ट भी काफी डिजाइनिंग लग रहा है। बाहर भी बड़ा खूबसूरत बना हुआ शाइनिंग है। एक छोटा वॉलेट है, काफी इंटरेस्टिंग है। इसमें 6-7 का अथी बना हुआ, इसमें आप वॉलेट रख सकते, एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड ये सब रख सकते हैं इसमें। बाहर बहुत अच्छा लगता है लुक बाहर से, तो पसंद आए तो इसे ज़रूर खरीदिएगा।